वेलकम बैक टू चैनल ग्रेट। आज का ब्लॉग में हम आए इधर जामुनी है ना, इधर देख सकते हैं जामुनी का व्यू। आप लोग इधर देख सकते हैं आज का ब्लॉग में है ना, जामुनी का व्यू। उधर मंदिर है हमारा है ना, इधर देख सकते हैं हल्का व्यूज पे। सो गाइस कैसा लगा वीडियो आप प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है ना। इधर देख सकते हैं गाइस। जाने वाला ये ट्रेन है ना, लगता है वो माथि से कोयला से चढ़ने वाला ट्रेन है कि ये कोयला हाल्ने आदमी इधर बैठ चुका है और ये ट्रेन जाने वाला है। अब एकछिनबाट चाहिँ सानो कुदेगा 150 छुक छुक करता है ना, मगर बदमाश से नहीं करता है, छुक छुक ये घुमा के चाहिँ अगाडि बढ रहा है। अब गयो, अब डर भाई छोटा सा है ट्रेन। इधर सवारी करने वाले घूमने आने वाले लोग इधर बैठे देख सकते हैं आप लोग। ला गो ट्रेन है कि आज का ब्लॉग यहीं खत्म होने वाला है। सो प्लीज डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब है ना, कमेंट है ना। आज का ब्लॉग आपको कैसा लगा प्लीज डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब है ना, प्लीज शेयर है ना, प्लीज शो सम लव लोकल ब्लॉग।